ये है Realme Narzo सीरीज का लेटेस्ट स्मार्टफोन Realme Narzo 50A और ये है Infinix की हॉट सीरीज का लेटेस्ट स्मार्टफोन Infinix Hot 11। तो आज इन दोनों स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन करेंगे एक साथ, नजर डालेंगे बेसिक फीचर्स, लुक, डिजाइन्स और कैमरा पर। फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों स्मार्टफोन का प्राइस जान लेते हैं। तो Realme Narzo 50A आप अगर फ्लिपकार्ट से परचेज करते हैं तो ये लगभग 11,500 रुपए का बैठता है, लेकिन अगर आप अमेजन पे ट्राई करोगे तो मात्र 10,499 रुपए की कीमत है। वहीं इन्फिनिक्स हॉट 11 आपको फ्लिपकार्ट से मिल जाएगा मात्र 9,500 रुपए में। दोनों में आपको 4GB रैम, 64GB का इंटरनल स्टोरेज मिलता है। दोनों स्मार्टफोन की बॉक्स पैकिंग पे नजर डाले तो मोबाइल का डिजाइन आपको कहीं देखने को नहीं मिलता है। बैक साइड में आपको हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं जिन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताता रहूंगा। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में, चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दीजिए। दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स को हमने ओपन कर दिया है। शुरुआत करते हैं नार्जो 50A से। सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स जिस पर लिखा हुआ मिलता है फील द पावर। बैक साइड में सेम इजेक्टर पिन, अंदर क्विक स्टार्ट गाइड, यूजर मैनुअल। इसके बाद आता है स्मार्टफोन जिसे फिलहाल रखेंगे हम साइड में। अंदर देखें तो एक बड़े साइज का आपको एक चार्जर अडेप्टर दिया गया है। ये नॉर्मल चार्जर नहीं बल्कि फास्ट चार्जर है 18 वोल्ट का। 5 वोल्ट 2 एम्पियर, 9 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से मिलती है। इसके अलावा व्हाइट कलर की एक यूएसबी केबल दी गई है और ये है टाइप सी यूएसबी केबल। और कुछ नहीं मिलता आपको बॉक्स में, कवर भी यहाँ पर नहीं दिया है। इसके बाद आते हैं हॉट 11 पर। तो ये रहा सबसे ऊपर स्मार्टफोन जिसे हम फिलहाल रखेंगे साइड में। अंदर देखें तो यहाँ भी आपको एक चार्जर मिलता है, छोटे साइज का है और ये 10 वोल्ट का नॉर्मल चार्जर है जिसमें आपको आउटपुट रेटिंग मिलेगी 5 वोल्ट 2 एम्पियर की। इसके अलावा व्हाइट कलर की इसमें भी आपको टाइप सी यूएसबी केबल मिल जाती है। और अंदर देखें तो यहाँ पर आपको स्क्रैच गार्ड जिसे आपको खुद लगाना पड़ेगा अलग से दिया गया है, यूजर मैनुअल और क्विक स्टार्ट गाइड और ये कूपन दिया गया है। और अंदर देखें तो ये देखिए इसके साथ मिल जाता है आपको एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर की क्वालिटी मुझे काफी अच्छी लगी। इसके अलावा सिम इजेक्टर पिन। और ये रहे दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। साइज में थोड़ा सा बड़ा लग रहा है इन्फिनिक्स हॉट 11। दोनों पर आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है। स्क्रैच गार्ड रियलमी पर पहले से लगा हुआ मिलता है, इन्फिनिक्स पर आपको बॉक्स के अंदर दिया गया है। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन की पावर को एक साथ ऑन किया था, इन्फिनिक्स काफी जल्दी ऑन हो गया है। और यहाँ पर हम दोनों स्मार्टफोन का बैक पैनल भी देख लेते हैं। तो डिफरेंट बैक पैनल, हालांकि प्लास्टिक बॉडी मिलती है दोनों स्मार्टफोन में, कर्वी बैक पैनल दिए गए हैं। सबसे पहले नार्जो 50A का बैक पैनल को करीब से देखते हैं तो यहाँ पर आपको डबल डिजाइन मैट फिनिश के साथ एक लाइन और यहाँ पर काफी अच्छे पैटर्न आपको दिए गए हैं। इन पर हल्के हल्के रिजिस हैं, स्क्रैचेस कम आते हैं। फिंगरप्रिंट सेंसर आपको कैमरा सेटअप के साथ ही अटैच्ड मिल जाता है। साथ में नार्जो की ब्रांडिंग यहाँ पर की गई है। वहीं हॉट 11 पे देखें तो यहाँ का जो बैक पैनल है उसमें आपको ग्लोसी फिनिश देखने को मिलती है और अंदर डिजाइनिंग बनाई गई है, लेकिन रिजिस नहीं है। इस पर आपको कवर लगा के रखना पड़ेगा, अदरवाइज इस पर स्क्रैचेस आ सकते हैं। नीचे इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग की गई है और ऊपर आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। और यहाँ पर आपको कैमरा सेटअप में ग्लास फिनिश दी गई है जो काफी अच्छी लग रही है। दोनों स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप पर एक साथ नजर डालें तो नार्जो 50A आपको ट्रिपल कैमरा दे रहा है जिसमें आपका प्राइमरी कैमरा है 50 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर कैमरा विद एलईडी फ्लैश लाइट। वहीं हॉट 11 में देखें तो इसमें आपको दूर से देखने पर 3 कैमरा नजर आ रहे होंगे, लेकिन एक 100 पीस दिया गया है बीच में। इसके अलावा 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और एक सपोर्टर एआई लेंस कैमरा दिया गया है विद एलईडी फ्लैश लाइट। इसके अलावा दोनों मोबाइल के राइट साइड में पावर ऑन की प्लस वॉल्यूम रॉकर्स की साइड कुछ नहीं। लेफ्ट साइड में मिलती है आपको सिम ट्रे और बॉटम में आपको दिया गया है प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक, 3.5 mm का ऑडियो जैक और स्पीकर्स। दोनों स्मार्टफोन को हमने बूट कर लिया है। सबसे पहले ब्राइटनेस चेक करें तो ऑलरेडी 100% हमने करके रखी हुई है। तो करीब से आपको डिस्प्ले दिखाएं तो दोनों स्मार्टफोन में आपको काफी कलरफुल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। नार्जो 50A में आपको 570 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, वहीं 500 निट्स की ब्राइटनेस आपको हॉट 11 में दी गई है। दोनों स्मार्टफोन के एज बेजल्स भी आपको एवरेज मिल जाते हैं, ठीक ठाक है। नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा दी गई है। इसके अलावा नेविगेशन की भी आपको स्क्रीन के अंदर ही मिल जाती है। दोनों स्मार्टफोन का जो यूजर इंटरफेस है तो इसको
स्क्रॉल अप करने पर आपको दोनों में सारी की सारी ऐप्स देखने को मिल जाती है। कुछ फालतू ब्लोटवेयर प्री इंस्टॉल ऐप भी आपको मौजूद मिल जाएंगी, हालांकि कुछ को तो आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले साइज की। तो Realme Narzo 50A में आपको मिलती है 6.5 इंच की HD प्लस IPS LCD, जिसका एस्पेक्ट रेशो 20:9, स्क्रीन रेजुलेशन 720x1600 पिक्सल और पिक्सल डेंसिटी आपको इसमें मिलती है 270 ppi की। और अब बात करते हैं Infinix Hot 11 की। तो 6.6 इंच की आपको इसमें फुल HD प्लस IPS LCD दी गई है, जिसका एस्पेक्ट रेशो 20.5:9, स्क्रीन रेजुलेशन आपको इसमें 1080x2408 पिक्सल का और पिक्सल डेंसिटी आपको 400 ppi की दी गई है। दोनों स्मार्टफोन की थिकनेस को देखें तो 9.6 mm की थिकनेस आपको Narzo 50A में और 8.9 mm की थिकनेस आपको Hot 11 में मिलती है। वेट की बात की जाए तो 208 ग्राम का हमारा Narzo 50A है और Hot 11 है 202 ग्राम का। तो यहाँ पर Narzo 50A आपको 6000 mAh की मेगा बैटरी दे रहा है, Hot 11 में आपको 5200 mAh की बैटरी मिल जाती है। चलिए नजर डालते हैं दोनों स्मार्टफोन की सेटिंग पर। तो शुरुआत करेंगे हम Realme Narzo 50A से। तो इसकी सेटिंग को जैसे ही हम ओपन करते हैं तो अंदर का इंटरफेस कुछ ऐसा आपके सामने खुलता है, जिसमें आपको नीचे की साइड अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं Realme UI वर्जन आपको 2.0 मिलता है, एंड्रॉयड वर्जन 11 दिया गया है, प्रोसेसर Helio G85 लिखा गया है। तो इसमें आपको 2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और चिपसेट MediaTek Helio G85 का एक तगड़ा प्रोसेसर आपको मिल जाता है। अगर आप गेमिंग के शौकीन हो तो काफी अच्छा प्रोसेसर दिया गया है। 4GB रैम मिलती है आपको इसमें LPDDR4X की, 64GB का इंटरनल स्टोरेज, जिसमें से यूज के लिए आपको 46GB अवेलेबल फोन में मिल जाता है। इसके अलावा 256GB तक का मेमोरी कार्ड आप इस फोन पर लगा सकते हो। वहीं बात करें Hot 11 की, तो इसकी भी सेटिंग को हम ओपन कर लेते हैं। तो सेटिंग का इंटरफेस कुछ ऐसा आपके सामने खुलता है, जिसमें सबसे ऊपर माई फोन का ऑप्शन दिया गया है। XOS आपको इसमें मिलता है डॉल्फिन वर्जन 7.6.0, 4GB रैम LPDDR4X की, 64GB का इंटरनल स्टोरेज, 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा, 13 मेगापिक्सल रियर कैमरा, MediaTek Helio G70 का चिपसेट आपको इसमें दिया गया है और 2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको इसमें मिलता है। इसके अलावा एंड्रॉयड वर्जन 11 दिया गया है, बैटरी डिटेल्स दी गई हैं और दोनों मोबाइल में आपको 12 nm का फैब्रिकेशन दिया गया है और ग्राफिक बिल्कुल सेम माली Z52 के मिलते हैं। चलिए एक नजर दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर डालते हैं। तो दोनों स्मार्टफोन के कैमरा को हम नॉर्मल मोड में ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्यादा बेस्ट कैमरा मुझे Narzo 50A का लगा। हालांकि कलर्स थोड़े ज्यादा लग रहे हैं यहाँ पर Hot 11 के, लेकिन जो एक्चुअल पिक्चर है वो आपको Narzo 50A से देखने को मिलती है। चलिए यहाँ पर हम जूम करके आपको दिखा देते हैं। तो ये Narzo 50A है, जिससे आप कर सकते हैं पूरा का पूरा 10 गुना जूम। ये हमने 10 गुना जूम कर दिया है। यहाँ पर थोड़ी लाइटिंग की प्रॉब्लम है, जिस वजह से आपको इमेज थोड़ी फटी फटी नजर आ रही होगी, लेकिन यहाँ पर इसका फ्रंट कैमरा भी देख लेते हैं। तो ये इसका फ्रंट सेल्फी कैमरा जो 8 मेगापिक्सल का है। और अब देखते हैं Hot 11 का, और Hot 11 से हम जूम करके देखें तो मात्र 4 गुना ही आप इससे जूम कर सकते हैं और जूम क्वालिटी आपको इसकी भी ठीक ठाक मिल जाती है। इसके अलावा दोनों में पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाता है। और देखें यहाँ पर तो इसमें आपको सुपर नाइट, पोर्ट्रेट, ब्यूटी मोड, वीडियो, शॉर्ट वीडियो, लेकिन टाइम लैप्स और स्लो मोशन का ऑप्शन नहीं मिलता है। जबकि यहाँ पर हम Realme Narzo 50A के कैमरे से देखें तो इसमें आपको स्लो मोशन मिल जाता है, टाइम लैप्स मिल जाता है, एक्सपर्ट मोड, पैनोरमा मोड सब कुछ मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा को हमने नॉर्मल मोड में ऑन कर दिया है। तो अगर आपको कलरफुल कैमरा पसंद है तो Narzo 50A का ही सेल्फी कैमरा आपको ज्यादा पसंद आएगा। यहाँ पर Hot 11 में आपको व्हाइटनेस ज्यादा देखने को मिलती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जबकि एक्चुअल कलर आपको Narzo 50A के कैमरा से देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स ये थे 9,500 और 10,500 रुपए की कीमत में मिलने वाले दो बेहतरीन स्मार्टफोन। यहाँ पर Hot 11 में आपको फुल HD प्लस डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि 9,500 रुपए के अंदर काफी अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर Narzo 50A आपको फुल HD प्लस डिस्प्ले नहीं देता है, लेकिन फास्ट चार्जर जरूर देता है। इसके अलावा बैटरी भी आपको अच्छी मिल जाती है। तो यहाँ पर आपकी पसंद मैटर करती है। आपको कौन सा स्मार्टफोन दोनों में से पसंद आया कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और अगर आप यूज कर रहे हैं दोनों में से कोई सा भी स्मार्टफोन, तो मोबाइल के बारे में कोई भी अच्छाइयाँ बुराइयां कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, जिससे हमारे अन्य व्यूअर्स को भी कुछ ना कुछ मदद मिले। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।